हेलो फैमिली, आप सभी का स्वागत है द फूड स्टोरेज में। आज बनाएंगे हम दही पास्ता। दही पास्ता बनाने के लिए मैंने लिया है 1.5 कप पास्ता आप कोई सा भी ले सकते हैं जो आपको पसंद हो। 250 ग्राम ताज़ा दही, 2 चम्मच बारीक कटी हुई गाजर, 2 चम्मच बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, 2 चम्मच बारीक कटी हुई टमाटर, 1 बारीक कटी हुई प्याज, 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्च, 5 से 6 लहसुन की कलियाँ, थोड़ा सा धनिया पत्ती। सब्जियां आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो चलिए बनाते हैं दही पास्ता। सबसे पहले हम दही में आधा चम्मच नमक डाल देते हैं, 1/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह से फेंट लेते हैं, जिससे दही नमक काली मिर्च पाउडर अच्छी तरह से मिल जाए और दही भी थोड़ा पतला हो जाए। अब हम गैस की ओर चलते हैं। अब हम गैस जलाकर एक गंजी चढ़ाते हैं। इसमें पानी डाल देते हैं, जितने पानी में सारे पास्ते डूब सके। अब पानी में 1/4 चम्मच नमक डाल देते हैं, 1 चम्मच के आसपास तेल डाल देते हैं। तेल डालने से पास्ता आपस में चिपकते नहीं हैं। आप देख सकते हैं पानी उबलने लगा है। अब हम इसमें पास्ता डाल देते हैं और इसे 5 से 7 मिनट पका लेंगे। आप देख सकते हैं 5 मिनट पकाने के बाद पास्ता पक गया है। यह चम्मच से आसानी से कट जा रहा है। अब इसे छेद वाली बर्तन पर निकाल लेते हैं। थोड़ा सा नॉर्मल पानी डाल देते हैं और इसके पानी को अच्छी तरह से झटा लेते हैं। उसके बाद इसे एक थाली पर फैलाकर ठंडा होने देंगे। अब हम गैस जलाकर एक कढ़ाई चढ़ाते हैं। इसमें 5 चम्मच के आसपास तेल डालते हैं। तेल गर्म हो गया है। अब हम इसमें लहसुन और हरी मिर्च डाल देते हैं और थोड़ा मिला लेते हैं। अब हम इसमें प्याज डाल देते हैं, थोड़ा सा मिला लेते हैं और इसे 30 से 35 सेकंड ही पकाएंगे, ज़्यादा नहीं पकाएंगे। अब हम गाजर शिमला मिर्च डाल देते हैं। इसे भी मिलाते हुए 1 मिनट के आसपास पका लेंगे। हमें सब्जियां कम पकी चाहिए, इसलिए सब्जियों को ज़्यादा नहीं पकाएंगे। चाइनीज़ खाने में सब्जियां कम पकी होती है। अब हम इसमें टमाटर डाल देते हैं। 1/4 चम्मच नमक डाल देते हैं। मैंने नमक कम डाला है क्योंकि पास्ता बॉईल करते वक्त और दही में मैंने पहले से नमक डाल रखा है। 1/4 चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं। मिर्ची और नमक आप अपने स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। टमाटर भी थोड़ा पक गया है। अब हम इसमें पास्ता डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और 1 मिनट के आसपास पका लेंगे। अब हमारा पास्ता रेडी हो गया है। अब हम गैस बंद कर लेते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। पास्ता ठंडा होने पर ही दही डालेंगे, नहीं तो दही फट जाता है। कुछ देर रुकने के बाद पास्ता ठंडा हो गया है। अब हम इसमें दही डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अब हमारा दही पास्ता रेडी है। अब इसे सर्व करते हैं। दही पास्ता गर्मी के दिनों में बहुत ही टेस्टी लगता है। यह बच्चों को भी बहुत पसंद आता है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। अब हम इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल देते हैं और हमारी टेस्टी दही पास्ता खाने के लिए रेडी।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकॉन को भी ऑल कर प्रेस करें जिससे मेरे नए रेसिपी की वीडियो आपको सबसे पहले मिले।